Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil إياك نعبد وإياك
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو دعوے سے پہلے بھی یہ الہام ہوا اور پھر آخر تک کئی مرتبہ ہوا کہ یہ عنصروں کا رجال ہوں نوحی الیہ من السماء، یعنی تیری مدد وہ لوگ کریں گے جن کے دلوں میں ہم الہام کریں گے، اور 1907 میں اس کے ساتھ یہ بھی الہام ہے کہ یاتون من کل فج عمیق. وہ دور دراز جگہوں سے تیرے پاس آئیں گے. یہ الہام بڑی شان سے مختلف شکلوں میں، مختلف صورتوں میں اب تک پورا ہوتا چلا جا رہا ہے. مختلف لوگ مختلف علاقوں سے آپ کے پاس آتے ہیں، یعنی آپ کی زندگی میں آپ کے پاس آتے رہے، اور پھر آپ کے بعد آپ کے ذریعے جاری نظام خلافت میں خلفائے وقت کے پاس آتے رہے اور آ رہے ہیں، جو مددگار بنتے ہیں. اللہ تعالیٰ نہ صرف ان کے دلوں کو اس طرف مائل کرتا ہے کہ مددگار بنے، بلکہ مدد اور خدمت اور حضرت مسیح علیہ السلام کے مشن کو مکمل کرنے کی تڑپ اور لگن ان میں ایک پیدا ہو جاتی ہے، اور پھر وہ اپنے تن من دھن سے اس کام میں جڑ جاتے ہیں اور آپ کے سلطان نصیر بن جاتے ہیں. خلفائے وقت کے دست و بازو بن جاتے ہیں. ان میں سے ایسے بھی ہیں جو قرآنی حکم تفقہ فی الدین کے مطابق دین کا علم حاصل کر کے اپنے ہم قوموں کو دین حق کا پیغام پہنچاتے ہیں، اور اس میں اپنی زندگیاں قربان کر دیتے ہیں. وہ دور دراز علاقوں سے آئے بہت سے ایسے، جہاں 20ویں صدی کی 6ویں 7ویں دہائی تک رسل و رسائل اور خط و کتابت کا یہ حال تھا کہ 6-6 مہینے تک خط نہیں پہنچتے تھے. بس ایسے علاقوں کے لوگوں کا دین سیکھنے کے لیے مرکز سلسلہ میں آنا اور کامل شرح صدر کے ساتھ دین سیکھنا اور اپنی زندگیاں دین کے لیے وقف کر دینا، اور پھر کامل وفا کے ساتھ اس وقف کو نبھانا اور حضرت مسیح علیہ السلام کے مشن کی تکمیل میں ہر قربانی کے لیے تیار ہو جانا، جہاں یہ بات حضرت مسیح علیہ السلام کی صداقت کی دلیل ہے، وہاں آج تک ایسے لوگوں کی قربانی کو اب تک جاری رکھنا خلافت احمدیہ کی سچائی کی بھی دلیل ہے. اور یہ چیز اس بات کی بھی تصدیق کرتی ہے کہ ایسے لوگ سعید فطرت ہوتے ہیں، اور ان کی اس خصوصیت کی وجہ سے خدا تعالی کی رحمت کی نظر ان پر پڑتی ہے اور انہیں چن کر پھر آسمان کا چمکتا ہوا ستارہ بنا دیتی ہے. اس وقت میں ایک ایسے ہی مخلص خادم سلسلہ اور فدائی خادم سلسلہ
مکرم عبدالوہاب آدم صاحب کا ذکر کروں گا جو افریقہ کے ایک ملک سے اس وقت مرکز سلسلہ میں حصول علم دین اور خلافت کا سلطان نصیر بننے کے لیے آئے, یہ عزم لے کر آئے کہ میں نے اب اس کام کو اپنی تمام تر صلاحیتوں کے ساتھ گروہ کار لانا ہے. اس وقت آئے جب ابھی ربوا آباد ہو رہا تھا اور افریقہ میں رابطے بھی مہینوں بعد ہوتے تھے. یہ ہمارے پیارے بزرگ بھائی اور خلافت کے جانثار سپاہی, خلیفہ وقت کے اشارے پر چلنے والے, ہر فیصلہ جو خلیفہ وقت کی طرف سے آئے اسے شرع صدر سے قبول کرنے والے, خلیفہ وقت کے چھوٹے سے چھوٹے حکم بلکہ خواہش کی تکمیل کے لیے بھی بے چین رہنے والے تھے. میں نے جب 8 سال سے زیادہ عرصہ گھانا میں ان کے ساتھ کام کیا ہے, اس وقت بھی خلافت کے ساتھ تعلق میں ایسا ہی انہیں دیکھا جیسا کہ میں بیان کر چکا ہوں. اور خلافت کے بعد میرے ساتھ بھی اطاعت و فرما برداری اور وفا کے اس معیار میں انہوں نے سر منہ فرق نہیں آنے دیا. جیسا کہ آپ جانتے ہیں گزشتہ دنوں وہاب آدم صاحب کی وفات ہوئی ہے, انا لله و انا الیہ راجعون. گزشتہ تقریباً 1 سال کے یہاں رہے تھے اور مارچ میں ہی واپس گئے تھے یا فروری کے آخر میں. اس خادم سلسلہ کا, خدمت سلسلہ کا عرصہ نصف صدی سے زائد پر پھیلا ہوا ہے. ان کی خدمات اور ان کی شخصیت اور ان کے کردار اور ان کی وفاؤں کے قصوں کو مختصر وقت میں بیان نہیں کیا جا سکتا. بہرحال کچھ باتیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں جن کی سے ان کی سیرت کے بعض پہلو نمایاں ہوتے ہیں. پہلے تو یہ کہ ان کے خاندان میں احمدیت ان کے والد اور والدہ کے ذریعے سے آئی تھی. ان کے بیٹے وہاب صاحب کے بیٹے نے بتایا کہ وہاب آدم صاحب پیدائشی احمدی تھے اور ان کے والد سلیمان کے آدم صاحب اور والدہ عائشہ اقوا صاحبہ نے احمدیت قبول کی تھی. اور وہاب صاحب کے والد سلیمان کے آدم صاحب بشارت احمد بشیر صاحب جو تھے جس زمانے میں گھانا میں امیر جماعت یا مبلغ, تو ان کے والد اس وقت ہم مولم ہوتے تھے. اور وہاب آدم صاحب نے اپنے ہوش میں اپنے والد کو نہیں دیکھا, چھوٹی عمر میں یہ وفات پا گئے تھے ان کے والد. والدہ نے بتایا کہ ان کے والد کی شدید خواہش تھی کہ وہاب صاحب جماعت کے مبلغ بنے, چنانچہ والد صاحب کی خواہش پورا کرنے کے لیے والدہ نے ان کو بشارت بشیر صاحب کے ساتھ ربوا بھجوا دیا. بلکہ انہوں نے اپنے والد کو کبھی تصویر بھی نہیں دیکھی تھی. کچھ عرصہ پہلے کسی دوست نے ایک تصویر دکھائی جس میں وہاب صاحب کے والد کی تصویر بھی تھی, تو تب ان کو پتہ لگا کہ میرے والد ہیں. وہاب صاحب بروف ادرو گاؤں میں جو اشانٹی ایجن کے اڈانسی کے ضلع میں ہے, 1938 دسمبر میں پیدا ہوئے تھے اور ابتدائی تعلیم انہوں نے یونائٹیڈ میڈل اسکول سے حاصل کی, پھر احمدیہ سیکنڈری اسکول کماسی میں پڑھے, وہاں سے تعلیم مکمل کی یا کچھ عرصہ باہر پڑھتے رہے, پھر وہ زندگی وقف کر دی. اور آپ کو 1952 میں
جامعہ احمدیہ ربوہ میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے بھجوا دیا گیا. 1960 میں آپ نے جامعہ احمدیہ ربوہ سے شہادت کی ڈگری حاصل کی, واپس گھانا گئے اور وہاں آپ کا مختلف جگہوں پہ بطور ریجنل مشنری تقرر ہوا. 1969 تک اس ریجن میں جو پہلی ریجن تھی برونگ ہاف, وہاں آپ نے خدمت کی توفیق پائی. اس کے بعد ساؤتھ پونڈ گھانا میں جامعہ المبشرین کے پرنسپل بنے, اور اس وقت یہ حال تھا مشنوں کا کہ چھوٹے چھوٹے مٹی کے گھر ہوتے تھے, غسل خانے کوئی نہیں, چٹائیوں کو کھڑی کر کے چٹائیاں اور لکڑی کے ڈنڈوں پہ غسل خانے بنائے جاتے تھے. اب تو تصور نہیں افریقہ میں, جنہوں نے مجھے بتایا ایک دفعہ غسل خانے کی یہ حالت تھی کہ دو اینٹیں رکھ کے بالٹی پانی کی کہیں سے لا کے تو غسل کر لیا کرتے تھے. بالکل ہی ابتدائی حالات تھے. بہرحال اس کے بعد 1971 میں وہاب صاحب کی تقرری یو کے میں بطور نائب امام مسجد فضل لندن ہوئی. 1974 تک یہ ذمہ داری ادا کی آپ نے. 1975 میں آپ کو امیر اور مشنری انچارج گھانا مقرر کر دیا گیا, اور تقریباً 39 سال وفات تک یہی خدمت سر انجام دیتے رہے. یہ ابتدائی تاریخ لکھنے والے بتاتے ہیں کہ جب جماعت کی تعداد بڑھنی شروع ہوئی گھانا میں, تو اس وقت یہ سوچا گیا کہ بجائے معلمین کے مقامی مبلغین کی تعداد کو بڑھایا جائے, اور اس کے لیے حضرت خود مجھے ثانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یہاں کچھ لڑکے لائے جائیں جن کی تربیت کی جائے. تو اس وقت گھانا سے دو چھوٹی عمر کے بچے 14-15 سال کے, وہاب آدم صاحب اور بشیر بن صالح صاحب پاکستان بھجوائے گئے جیسا کہ انہوں نے بتایا, اور دونوں بڑی محنت اور لگن سے اپنی تعلیم مکمل کرنے کی کوشش کرتے رہے. 1957 میں عزیزم بشیر بن صالح ربوہ میں گرمی کے باعث بیمار ہو گئے, ان کو واپس گھانا بھجوایا گیا, لیکن یہ بیماری جان لیوا ثابت ہوئی. اور 16 نومبر 1958 کو صالح صاحب جو تھے وہ 19 سال کی عمر میں وفات پا گئے, اور پھر وہاب صاحب اکیلے جامعہ میں پڑھتے رہے. 8 سال تک یہیں رہے, شاہد کی ڈگری حاصل کی اور مرکزی مبلغ بن کے پھر گھانا گئے. ان کے جانے کے بعد پھر جماعت اس وقت تک کچھ بڑھ بھی چکی تھی, لوگوں کو جوش اور جذبہ بھی پیدا ہوا, اور انہوں نے پھر اپنے بچے جامعہ احمدیہ میں بھجوانے شروع کیے. اس کے بعد پھر 8-10 مبلغین یہاں سے بن کے گئے, پھر بعض پابندیاں لگ گئیں, اب تو وہیں جامعہ نے خود ہی مبلغین تیار ہو رہے ہیں, بلکہ انٹرنیشنل جامعہ بن گیا جہاں افریقہ کے مختلف ممالک سے مبلغین لڑکے آتے ہیں اور شاید مبلغ کا کورس پاس کرتے ہیں. جب یہ ربوہ میں تھے اس وقت گھانا کے سفیر ایک موقع پر یہاں آئے, انہوں نے ان کو بتایا کہ ربوہ کس طرح آباد ہوا, کیسی بنجر زمین تھی, کس طرح لوگوں نے قربانیاں کیں. یہ ساری تفصیل اس انداز میں بیان کی کہ وہ سفیر صاحب کہنے لگے کہ اگر کوئی شخص خدا پر یقین نہ رکھتا ہو اور اسے اللہ تعالیٰ کی حقانیت پر ایمان نہ ہو تو یہ واقعات سن کے یقیناً خدا کی ہستی پر ایمان لائے گا کہ کس طرح ربوہ آباد ہوا. کوئی بھی موقع تبلیغ کا جانے نہیں دیتے تھے, اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں کس طرح انہوں نے ربوہ میں ابتدائی زمانے میں گزارا. کہتے ہیں بجلی بھی نہیں ہوتی تھی ان دنوں میں, پینے کا پانی کوئی نہیں تھا, دور سے لانا پڑتا تھا, کوئی بلڈنگ نہیں تھیں, اور ہاسٹل کی چھتیں بھی کچی تھیں, فرش بھی کچا تھا, بارش ہوتی تو فرش چھت ٹپکتی تھی, فرش پہ پانی کھڑا ہو جاتا تھا. بلکہ مذاق میں بتایا کرتے تھے کہ ہمارے
जो संदूक थे, बक्स थे, वो भी पानी में तैरने लग जाते थे। तो ये हाल था उस वक्त। फिर अहमदनगर में बिल्डिंग ली, वहाँ जामिया शुरू हुआ, गैर मुल्कियों का भी एक हॉस्टल था। तो वहाँ हिंदुस्तान से भी एक शख्स था, उसमें एक जर्मनी से अब्दुलशकूर कुंजे साहब थे, अमेरिका से एक थे, एक अमेरिकन, एक वाइट अमेरिकन थे, एक अफ्रीकन अमेरिकन थे। ट्रिनिडाड से भी एक साहब आए हुए थे, चीन से उस्मान चीनी साहब थे, इब्राहिम वान और अदरीस वान साहब थे। तो मुख्तलिफ लोगों के ये हॉस्टल था जो उस ज़माने में मुख्तलिफ मुल्कों से आए और वहाँ रहे, जिनमें से कुछ तो देखिए एक दो ही रहे जो मुबल्लिग बने, बाकी चले गए थे छोड़ के, या कुछ अरसे बाद तालीम हासिल करके अपने अपने काम करने लग गए। कहते हैं वहाब साहब एक वाकया कि जामिया अहमदिया रबा में जब ज़ेर तालीम थे तो एक मरहले पर पहुँच कर बाज़ मज़ामीन में मसलन मंतक और फ़िका को उर्दू ज़बान में समझने में दिक्कत महसूस की, इम्तिहान सर पर आ गया, बड़े परेशान थे। इनके दोस्त थे अमरी उबैदी साहब, उन्होंने भी जामिया पढ़ रहे थे उस ज़माने में, तंजानिया के, जो बाद में वहाँ के वज़ीर भी बने। उन्होंने मशवरा दिया कि मौलाना ग़ुलाम रसूल साहब राजी के पास जाकर दुआ के लिए कहते हैं। खैर, ये उनके पास गए। हज़रत मौलाना राजी की साहब किताब पढ़ रहे थे कोई, उनको देख के उन्होंने किताब एक तरफ रख दी और दरियाफ्त किया क्या मसला है। अमरी उबैदी साहब ने कहा कि, और वहाब साहब दोनों ने, कि हमारे इम्तिहान हो रहे हैं और हमें बड़ी मुश्किल पेश आ रही है, दुआ के लिए कहने आए हैं। तो उन्होंने कहा, हाथ उठाए दुआ के लिए, उन्होंने कहा तुम भी मेरे साथ दुआ में शामिल हो। दुआ के बाद उस मौलाना राजी की साहब कहने लगे कि मैंने दुआ करते हुए कशवी हालत में हज़रत अक़दस मसीह मौऊद अलैहि सलाम के दस्ते मुबारक को आप दोनों के सरों पर रखा हुआ देखा है, जिसकी ताबीर मैं ये समझता हूँ कि अल्लाह ताला हज़रत अक़दस अलैहि सलाम की बरकत से आपको कामयाबी बख्शेगा। चुनाचे कहते हैं ऐसा ही हुआ और मौजाना तौर पर पढ़ाई आसान हो गई, तैयारी आसान हो गई। जब इम्तिहान दिया तो पर्चों को बहुत आसान पाया और नतीजा जब निकला तो वहाब आदम साहब अपनी क्लास में पहली पोजीशन पे थे। जो बाज़ और सातें इनके हिस्से में आईं, सबसे पहले अफ्रीकन मरकज़ी मिश्री वहाब साहब थे, सबसे पहले घानियन अमीर और मिश्री इंचार्ज ये थे, सबसे पहले अफ्रीकन अहमदी जिन्हें हज़रत मसीह की नुमाइंदगी में बतौर अमीर मुकामी रबा बनने की साजिश हासिल हुई वो ये थे, सबसे पहले अफ्रीकन मरकज़ी मिशनरी जिन्हें यूरोप में खिदमत की तौफीक मिली वो ये थे, फिर सबसे पहले अफ्रीकन जिन्हें मजलिस इफ्ताह का आज़ादी मेंबर बनने की तौफीक मिली वो वहाब साहब थे। इनको मरकज़ की नुमाइंदगी में मुख्तलिफ ममालिक जैसे कैनेडा, जर्मनी, बेनिन, माली, आइवरी कोस्ट, नाइजेरिया, बुर्किना फासो, लाइबेरिया, सियरा लियोन, जमैका के दौरे जात की तौफीक मिली। इनको इस्लाम और रंग व नस्ल में इम्तियाज़ और इस्लाम और ईसाइत के बारे में रिसर्च और मज़ामीन लिखने की तौफीक अता हुई। उनकी एक वालदा के नाम पर उन्होंने फाउंडेशन भी जारी की है जो ज़रूरतमंदों की मदद करती है। जमात अहमदिया घाना ने इनके दौरे इमारत में अलग फजल से बड़ी तरक्की की है। अलग फजल से कुछ तो स्कूल पहले थे, कुछ और खुले, कुछ इस्टेब्लिश हुए नए सिरे से, मज़ीद उनमें बेहतरी पैदा हुई। जमात अहमदिया के 400 से ज़ायद स्कूल हैं। इसके अलावा टीचर ट्रेनिंग कॉलेज, जामियतुल मुबशरीन, जामिया अहमदिया इंटरनेशनल ये नुमाया हैं। इसी तरह 7 बड़े अस्पताल हैं, 2 होम्योपैथिक क्लिनिक हैं जो खिदमत कर रहे हैं घाना में। इसके अलावा रफाए आमा के काम जारी हैं। इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया में जमात को गैर मामूली मुकाम मिला है। घाना की 2 मशहूर शायराएँ जो हैं उन पर इन्होंने बड़ी कोशिश से हज़रत मसीह मौऊद अलैहि सलातो वस्सलाम की बड़ी बड़ी तस्वीरें आवेदन करवाई हैं और हर आने जाने वाला वो देखता है और नीचे लिखा हुआ है
जिस मसीह के आने का इंतज़ार था वो आ गया और वो ये हैं। इस तरह ही खुल के उन्होंने वहाँ तबलीग भी कर रहे हैं। इनको जो दुनियावी आज़ादात मिले वो ये हैं कि कोरिया में इंटर रिलीजियस और इंटरनेशनल फेडरेशन फॉर वर्ल्ड पीस अमेरिका की तरफ से अमन के लिए बेलौस और शानदार खिदमात की बिना पर एम्बेसडर फॉर पीस का एजाज़ दिया गया। इसी तरह गवर्नमेंट ऑफ घाना की तरफ से अमीर साहब घाना को इनकी शोबा तलीम सेहत ज़रात और मुल्की अमन व इस्तेहकाम के अतराफ़ में एक अहम मुल्की एजाज़ कंपेनियन ऑफ द ऑर्डर ऑफ द वोल्टर से नवाजा गया। फिर 10 नवंबर 2007 को आपकी काबिलियत के अतराफ़ में मुल्क की एक बड़ी यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी ऑफ केप को उसने PhD की आज़ादी डिग्री से इनको नवाजा। ये हैं नेक नियति से किए गए वक्त की बरकत के दीन की खिदमत के साथ अल्लाह ताला ने उन्हें दुनियावी एजाज़ से भी नवाजा। अगर वक्फ ना होते तो पता नहीं कोई और काम कर रहे होते और किसी को पता भी नहीं होना था कि कौन है वह आप साहब। फिर इंटरनेशनल सतह पर इनकी जिम्मेदारियां दर्ज झेल हैं। सेंटर फॉर डेमोक्रेटिक डेवलपमेंट घाना के मेंबर थे, घाना इंटीग्रिटी इनिशिएटिव के वाइस चेयरमैन थे, नेशनल पीस काउंसिल के मेंबर थे और इसने बड़ा किरदार अदा किया वहाँ की सियासी हुकूमतों को आपस में अमन से हुकूमत जारी रखने का। को फाउंडर एंड नेशनल प्रेसिडेंट फॉर काउंसिल ऑफ रिलीजन्स थे जिसमें मुख्तलिफ मज़हब के लोग नुमाइंदगी थी। नेशनल रिकन्सिलिएशन कमीशन के मेंबर रह चुके थे। जब ये यहाँ थे 1974 में, जब पाकिस्तान में जमात अहमदिया पर हालात बड़े खतरनाक हो गए थे, मुजालम हो रहे थे, जो इब्तला का दौर था, वह आप साहब ने यहाँ इमाम मस्जिद फजल के साथ मिलके दिन रात काम किया और मुसलसल कई रातें जागते गुजारी आपने और ख़बरों को बरतानवी प्रेस और दूसरे मीडिया तक पहुँचाया। 1973 में वह आप साहब को मुस्लिम हेरल्ड का नायब एडिटर मुकर्रर किया गया। इस साल में उन्होंने 2 नए कॉलम शुरू किए, एक लंदन डायरी के नाम से था जिसमें महीने की कारगुजारी रिपोर्ट शाया होती थी और दूसरा कॉलम योर क्वेश्चन आंसर्ड के नाम से था जिसमें मुख्तलिफ लोगों के मौसूल होने वाले सवालात मुदल्लल जवाब होते थे। इसके अलावा मरहूम ने लंदन मिशन के स्टडी सर्कल में मुतअद्दिद मज़ामीन पेश किए जो बिलखसूस नई नस्ल के सवालात के जवाब होते थे। सदर मुमलिक घाना क्वेसी बेको आर्थर नायब सदर मुमलिकत ये कहते हैं कि वो हमारी कौम का एक अजीम शान रहनुमा था। हुकूमत घाना इस अजीम शान रहनुमा की वफात पर इनके अहले खाना और अहमदिया मुस्लिम मिशन के साथ गम में बराबर की शरीक है। हम में से बहुत से मौलवी वहाब आदम को उनकी इस मुल्क में अमन की फ़ा पैदा करने की कोशिशों के लिए हमेशा याद रखेंगे। इसी तरह उनकी और अहमदिया मुस्लिम मिशन की जिसकी उन्होंने कई साल तक क़्यादत की है तालीम के फ़रोग के लिए की गई कोशिशों को भी फरामोश न कर सकेंगे। स्कॉलर और मजहबी रहनुमा को गमगीन दिल के साथ अलविदा कहते हुए दुआगो हैं कि जिस अमन के क़याम के लिए उन्होंने कोशिश की थी वो हमारे मुल्क में कायम दायम रहे। इसी तरह साबिक सदर घाना जॉन अजेकुम कुफूर साहब कहते हैं एक बहुत बड़े मजहबी और कौमी रहनुमा थे। फिर डॉक्टर मुस्तफ़ा अहमद जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और मिनिस्टर ऑफ स्टेट भी हैं वो कहते हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, मुसलमान हैं ना ये, कि घाना ने अपने एक काबिल फ़ख्र बेटा खो दिया। घाना ने अपना एक काबिल फ़ख्र बेटा खो दिया। उन्होंने अमन के क़याम के लिए जो काविशें की हैं इनसे कौम मुसलसल फ़ायदा उठाती चली जाएगी और हम आपको हमेशा हमारी तरक्की कामयाबी में बेशबहा खिदमात की वजह से याद रखेंगे। अल्लाह ताला आपको जन्नतुल फ़िरदौस में जगह दे।
चार्ल्स जी पामर बकल जो कैथोलिक आर्च बिशप ऑफ अकरा हैं और वो कहते हैं कि खिदमत इंसानियत के अनथक अलमबरदार थे, अमन का प्यामबर बनकर खुदा की मोहब्बत को बांटते रहे। मौलवी जिन अल्लाह नज़रियात पर कायम थे और जिनके लिए उन्होंने काम किया उनको हमेशा ज़िंदा रखा जाए। फिर रेवरेंड प्रोफेसर इमानुअल सांटे जो मेथोडिस्ट चर्च के सदर बिशप हैं और नेशनल पीस काउंसिल के चेयरमैन हैं, उन्होंने लिखा, एक अमन पसंद मुहिब वतन और इत्तेहाद की कोशिश करने वाला अचानक खुदा की तरफ चला गया। नेशनल पीस काउंसिल हमेशा आपके इन असूलों को कायम रखेगी जो उन्होंने क़याम अमन के लिए अपनाए। फिर इसी तरह और लोगों ने भी दिए हैं, वजारत खारजा के नुमाइंदा हाजी मोहम्मद गाडू साहेब जो कि गवर्निंग काउंसिल और घाना काउंसिल मजहब बराए अमन के नायब चेयरमैन हैं, कहते हैं, हमने मुस्लिम कम्युनिटी घाना का एक बड़ा सुतून खो दिया है। दूसरी दुनिया में तो अहमदी मुसलमान नहीं है लेकिन यहाँ मुसलमानों के जो तंजीमें हैं कह रही हैं कि हमने मुस्लिम कम्युनिटी घाना का एक बड़ा सुतून खो दिया है। उन्होंने मुख्तलिफ मजहब के दरमियान रवाबत के पुल उस्तवार किए। मौलवी वहाब आदम नहायत काबिल अजीम और इत्तेहाद कायम करने वाले रहनुमा थे जिन्होंने अपनी ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा खिदमत इंसानियत के लिए सर्व किया और रबतों को उस्तवार किया। फिर इनके बेटे ने इनके बारे में कुछ हालात लिखे हैं, हसन वहाब ने, कहते हैं कि वालिद साहब खिलाफत अहमदियत के हकीकी वफाशार थे। हर अमर में खलीफा वक्त से ज़रूरी रहनुमाई हासिल करते थे, बसा औकात छोटी छोटी बातें भी खलीफा वक्त की खिदमत में बगर्ज़ रहनुमाई लिखते। मिसाल के तौर पर अपनी वफात से एक हफ़्ता पहले जब बीमारी की वजह से काफ़ी कमज़ोर हो गए तो डॉक्टर साहब ने अस्पताल जाने के लिए कहा। इस पर उन्होंने डॉक्टर साहब को जवाब दिया कि पहले खलीफा वक्त की खिदमत में लिखकर इजाज़त ले लो फिर जाऊँगा। शुक्रगुजारी के बारे में इनके बेटे लिखते हैं, ज़िंदगी का वसी तजर्बा रखते थे और इस हवाले से जो भी वाक़ा सुनाते हैं उनका हमारे अखलाक पर बहुत गहरा असर होता। 1990 में जब इनका एक बेटा मुल्क से बाहर गया तो उसने वहाब साहब को शिकायत की कि घर से रबता करने में बहुत वक्त लगता है, बहुत देर से ख़त पहुँचता है। उस दौर में इंटरनेट और ईमेल वगैरह इतनी सहूलत मैसर नहीं थी। इस पर वहाब साहब ने उसे बताया कि देखो, जब मैं रवा तालीम के हासिल कर रहा था तो मेरी माँ तक मेरे खतूत पहुँचने में 6 महीने का वक्त लगता था। आप लोगों को अल्लाह का शुक्र गुज़ार होना चाहिए कि आज कल सहूलतें मैसर हैं। फिर इस मेहनत की आदत के बारे में कहते हैं कि बाज़ औक़ात हमने देखा कि फजर की नमाज के बाद काम शुरू करते और सवाए नमाजों और खाने के वक्फे के सारा दिन और सारी रात यहाँ तक कि अगली फजर का वक्त आ जाता काम में मसरूफ़ रहते। अपनी ज़िंदगी के आखिरी दिनों में जब बीमारी की वजह से ज़्यादा बैठ नहीं सकते थे तो उन्हें लेट कर काम करते देखा, लेटे लेटे लंबे चौड़े खतूत लिखते और नोट्स लिखते थे। अब आखिर तक उनके ख़त मुझे आते रहे हैं, ख़ासतौर पर मुझे जो ख़त लिखते थे हमेशा अपने हाथ से लिखते थे और यह खूबी यह थी कि उर्दू में लिखते थे। खुश मिजाजी, सब्र और हौसले के बारे में उनके बेटे लिखते हैं कि बहुत खुश मिजाज इंसान थे। मिसाल के तौर पर बीमारी के दिनों में हमें पता था कि इनकी सेहत ठीक नहीं है और ज़िंदगी के साथ जंग लड़ रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने कभी भी अपनी तकलीफ़ का जिक्र नहीं किया, बल्कि जब भी हम इनसे पूछते तो यही कहते कि अब पहले की नस्बत बेहतर हैं। हालांकि हमें नज़र आ रहा था कि वो दिन ब दिन कमज़ोर हो रहे हैं, अपनी बीमारी के सख्त अयाम में भी हमें लताए सुनाते रहे। बड़ी जिस जैसी बीमारी थी उनको बड़े सब्र से उन्होंने मुकाबला किया इसके, और ये वही कर सकता है जिसको अल्लाह पर कामिल ईमान हो और सब्र जो है अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने के लिए करने वाला हो। बाज़ लोग इज़हार करते रहे उस वक्त
कि शायद इनको पता नहीं, उनको कैंसर की बीमारी थी, पैंक्रियाज का कैंसर था, कि शिद्दत क्या है बीमारी की। लेकिन लोग गलत थे, उनको सब कुछ पता था, लेकिन ये इस बात पर ये नहीं थे कि जिस तरह अल्लाह ताला ने जैसी ज़िंदगी दी अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी अच्छी दी, और इस बात पर भी राज़ी थे कि अल्लाह ताला ये बीमारी से शिफा दे या जो भी उसकी तकदीर है वो आ जाए। इस बारे में ज़ुबैर खलील सब लिखते हैं कि गुज़श्ता बरस जर्मनी में चेकअप करवाने के लिए खाकसार को उनके साथ स्पेशलिस्ट डॉक्टर के पास जाने की तौफीक मिली। डॉक्टर ने जब इनकी जानलेवा बीमारी के बारे में मुतले किया तो हंस के फरमाने लगे, मेरा ये खुदा है। और खलीफा वक्त को भी हम दुआ के लिए कहते हैं जो हमारे लिए दुआ करता है, अगर अल्लाह की मर्ज़ी मेरी वफ़ात में है तो मैं इस पर भी राज़ी हूँ। डॉक्टर इनकी बातें सुन के बड़ा मुतासर हुआ। कहते हैं ख्वाब में देखा था जिसमें आप, ये लिखने वाले लिखते हैं, जिसमें आप कहते हैं टीवी पे ये कह रहे हैं, ऐलान कर रहे हैं कि अमीर खाना तो एक नूर है। फिर इनके बेटे कहते हैं कि मेहमान नवाजी जो भी उनसे मिलने के लिए जाता खुद जूस पेश करते। हमारे बहुत से मुसलमान और गैर मुसलमान दोस्तों ने मुझे इस बात का जिक्र किया कि वहाब साहब हमारे साथ अपने बच्चों जैसा सलूक करते, जब भी कोई उनसे मशवरा मांगता हमेशा उनकी मदद करते। घाना में कोकोनट ख़ासतौर पर बड़ा होता है और पेश किया जाता है, और ये ख़ासतौर पर फ्रिज में रखते हैं मेहमानों को पेश करने के लिए। हमारे गए हुए थे पिछले दिनों में मुबारक ज़फ़र साहब, वो कहते हैं कि बीमारी के बावजूद उनकी कोशिश ये थी कि ख़ुद खोल के स्ट्रॉ डाल के वो पेश करें, हाथ पूरी तरह उठा नहीं सकते थे तो फिर दूसरों की मदद से उन्होंने स्ट्रॉ डालने की कोशिश की। आखिरी बीमारी तक ये वसफ जो था मेहमान नवाजी का उसको उन्होंने पूरी तरह निभाने की कोशिश की। बिशारत बशीर साहब की अहलिया साहिबा लिखती हैं कि वहाब साहब जब अपनी तालीम मुकम्मल की खुदा के फज़ल से कामयाब मुबल्लिग़ बने। वहाब साहब की तबीयत में शुरू से ही बहुत इनकिसारी थी। 1954 में मेरी शादी हुई तो मैंने देखा कि वहाब साहब हमारे घर आते और मुझे कहते कि मौलाना के बूट दे दें, यानी बिशारत बशीर साहब के बूट दे दें, मैंने पालिश करने हैं। मैं बहुत घबरा जाती कि मुबल्लिग़ बनने वाले बच्चे से मैं ये खिदमत लूँ, लेकिन उनका इसरार होता था, इसलिए जो एहसान उन्होंने रवालाके उन पर किया उसको हर सूरत में उतारें। और वैसे भी उस्ताद की एक इज़्ज़त उनके दिल में थी। इसी तरह उन्होंने बिशारत बशीर साहब की वफ़ात पर बड़ा मज़मून लिखा, और जब इन्होंने उसका ज़िक्र किया तो सब बड़े खुश भी हुए। रहमदिली का वाक़या इनके बेटे लिखते हैं कि बहुत से वाक़यात हैं जब उन्होंने लोगों की मदद के लिए अपने ताल्लुकात इस्तेमाल किए और ऐसे लोगों की भी मदद करते जिन्हें वो पहले ना जानते थे। एक मरतबा एक बेवा इनके पास आई और उसने कहा कि वो बेवा हो गई और चाहती है कोई छोटा सा काम शुरू करके अपने पाँव पर खड़ी हो जाए, जिसके लिए इसको माली मदद की ज़रूरत है। वालिद साहब ने इस बेवा खातून से पहले कभी कोई वाकफियत नहीं थी, लेकिन उसकी मदद की ताकि वो अपना कारोबार शुरू कर सके। बच्चों से बड़ा उसने सलूक करते थे, हमेशा दूसरों को भी, हर बच्चों को जब भी मिलते उनको तोहफे गुब्बारे और चॉकलेट उनकी जेब में होते थे दिया करते थे, और बल्कि किसी ने मुझे शिकायत की कि इनका सलूक ऐसा है। इसमें मैंने कहा मुझे यकीन तो नहीं, लेकिन इनको मैंने भेज दिया। इस पर उन्होंने कहा मैं तो हमेशा अपने पास से अपने ऊपर तंगी करके भी लोगों का ख्याल रखता हूँ, लेकिन बहरहाल ऐसा तबका होता है जो शिकायतें करने पर तुला होता है, चाहे उससे अच्छा सलूक भी किया जाए। इसी तरह खिलाफत के साथ ताल्लुक और वाबस्तगी के बारे में, या कोई काम पूछे बगैर नहीं करना, डॉक्टर तसीर साहब लिखते हैं कि वहाब साहब का एक वसफ ये था कि इताअत हमेशा करनी है। कहते हैं खिलाफत राबिया में एक बार, ये घाना में डॉक्टर होते थे, एक गैर आमदी रेडियोग्राफर की तरफ से एक्सरे प्लांट लगाने की तजवीज़ हुई जिसमें बज़ाहिर हस्पताल को फ़ायदा और सहूलत दिखाई दे रही थी। कहते हैं जब मैंने वहाब साहब से पूछा तो कहने लगे कि कोई बात तय करने से पहले खलीफा वक्त से जब तक इजाज़त नहीं मिल जाती ये नहीं करनी, उनसे इजाज़त लो
फिर आगे बात चलाना। चुनाचे जब इजाज़त ली गई तो नहीं मिली इजाज़त, और इस तरह बहुत सी कुबातों से बच गए। महमूद नासिर साकिब साहब माली के अमीर जमातें कहते हैं, ये पहले बुकीना फासो में भी रहे हैं महमूद नासिर साहब, कहते हैं वहाब साहब वो मुबल्लग थे जो हमसे पीछे आने हम पीछे आने वालों के लिए एक नेक नमूना बने। कहते हैं खाकसार को उनके साथ मुतअद्दिद दफ़ा मिलने का मौका मिला। खाकसार ने सबक तेंगा गांव में वो झोंपड़ी देखी है जिसमें बुकीना फासो में उनका क़याम होता था वहाब साहब का। उनकी कोशिश से 1986 में वहाब साहब की कोशिश से 1986 में जमात अहमदिया बुकीना फासो की रजिस्ट्रेशन हुई, और 2005 में बुकीना फासो के जलसे सलाने में इनको जो मैंने नुमाइंदा बना के भिजवाया तो उन्होंने बहुत सी यादें अपनी वहाँ ताज़ा की। तो किन हालात में वो बुकीना फासो आए थे, जमात की किस तरह रजिस्ट्रेशन हुई, बहुत मुश्किल थी, अल्लाह ताला की वजह से दूर हुई। फिर ये बुकीना फासो की जमात इन्हीं के ज़रिए से कायम हुई है, कि जाते थे हम भी देखा करते थे। और खिलाफत जोबली के जलसे पे बुकीना फासो से साइकिलों का काफ़िला चला तो उनको पैगाम भिजवाया इनको कि टमाले में खुद आकर उनका इस्तकबाल करूँगा, और बावजूद मसरूफियत के ये गए वहाँ 200-300 मील का सफ़र करके और इनका इस्तकबाल किया बॉर्डर पर। हाफिज़ मशहूद साहब कहते हैं, मैंने एक दफ़ा चंद साल पहले मैंने कहा था कि अफ्रीका के लोगों को ये मशहूर है कि अहमदी हज नहीं करते और गैर अहमदियों ने बड़ी अफवाहें फैलाई हुई हैं, इसलिए हमारे मुबल्लिगीन को हज करना चाहिए, उसके लिए एक स्कीम शुरू की थी। तो मशहूद साहब कहते हैं कि मैंने वहाब साहब से कहा कि मुख्तलिफ लोगों के लिए हक नाम पेश करते हैं, अब ख़ुद क्यों नहीं जाते। तो इन्होंने फ़ौरन जवाब दिया उसका कि मैं पहले ही हाजी हूँ। कहते हैं मुझे समझ नहीं आई, तो मेरी परेशानी देख के कहने लगे कि एक दफ़ा हज़रत मसीह सालिस के ज़माने में मैंने हज पर जाने का इरादा किया, लेकिन उस उसाना के मजहबी अमूर के जो वज़ीर थे वो मुसलमान थे, उन्होंने बड़ी मुखालफत की और मुझे वीज़ा नहीं लगने दिया। कुछ अर्से के बाद हज़रत मसीह सालिस से इनकी मुलाकात हुई तो हजूर ने फरमाया कि वीज़ा ना मिलने की क्या वजूहत हैं। जब उन्होंने ये बताया तो वहाब साहब कुछ देर हज़रत मसीह सालिस कुछ देर खामोश रहे, उनको देखते रहे। उसके बाद कहते कि मुझे अभी कशफन अल्लाह ताला ने दिखाया है कि तुम खाना काबा का तवाफ़ कर रहे हो और तुम्हारे साथ 60-70 हज़ार लोग तवाफ़ कर रहे हैं। तो कहते इसलिए मैं तो अब पहले ही हाजी हूँ, ऑलरेडी हाजी हूँ, इसलिए मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सब्र एक बड़ी ख़ासियत थी इनकी। कहते हैं मेरे इस दिमाग पे नक्शा है सब्र का हालत के, जिस रोज़ एक इनके एक दामाद अमेरिका में थे जो शहीद हो गए थे, वहाँ किसी ने डाका डाला और इनको उनके जगह पे कत्ल कर दिया। तो कहते हैं उस रोज़ जामिया अहमदिया गाना की सालाना तकरीब तकसीम इनामात थी। प्रोग्राम पर आने से कबल अमीर साहब को इतला मिल गई थी, और ज़ाहिर है एक बाप की हसीियत से बेटी बेवा हो गई है, फिक्र होनी चाहिए, जवान बेटी 3 बच्चे। लेकिन 3-4 घंटे उस फंक्शन में शामिल रहे और चेहरे पर बिल्कुल आसार नहीं आने दिए कि ये वाकया हो चुका है, और तमाम फंक्शन बड़ी मुस्कुराहट से गुजारा। और शाम के वक्त जब सब कुछ ख़त्म हो गया फिर हमें बताया कि ये हादसा हो गया और मेरी बेटी जो है आज बेवा हो गई, जवान दामाद जो है उसको इस तरह कत्ल कर दिया गया है। एक रशियन दोस्त कनात बेग साहब रशियन है, वो कहते हैं कि 2008 में जलसा सलाना घाना में शमूलियत की तौफीक मिली, मुझे अमीर साहब घाना की तरफ से इनकी रिहाइश पर दावत दी गई, अपनी रवायती लिबास में मुझे मिले, गले लगाया और इस अंदाज़ में मिले कि मेरी सफ़र की 5 दिन की जो थकावट थी बिल्कुल दूर हो गई। और कहते हैं अभी भी जब मैं तस्वीर देखता हूँ तो अपने उनके हाथों में गर्मी महसूस करता हूँ। मुझे आपकी अदा भी बड़ी पसंद आई
کہ آپ کے ساتھ صدر مملکت کرسی پر بیٹھے تھے تو آپ نے عزت صدر مملکت کو دی, وہی عزت ڈیوٹی والے کو دی جو کہ دھوپ سے بچنے والی بڑی چھتری لیے کھڑا تھا. آپ نے دونوں سے ایک ہی انداز میں باری باری پوچھا کہ آپ تھک تو نہیں گئے, آپ کو پیاس تو نہیں لگی, یعنی غریب اور امیر کو دونوں کو ان کا خیال رکھا. کہتے ہیں جان گیسٹ ہاؤس میں ہماری رہائش تھی تو وہاں مسجد میں لائنوں بچی ہوئی صفیں عموماً نہیں ہوتی, تو جائے نماز جنہوں نے پیچھے مڑ کے دیکھا صفیں سیدھی ہیں کہ نہیں وہاب صاحب نے, تو یہ جو مہمان آئے ہوئے تھے رشین ان کے ساتھ نیچے جائے نماز نہیں تھی, تو مجھے خیال ہوا کہ شاید یہ فرش پر صحیح طرح نہ پڑھ سکیں, تو وہاب صاحب نے اپنی جائے نماز اٹھا کے ان کو دے دی اور خود اسی طرح نماز پڑھی. اگلے دن سے کہتے ہیں پھر باقاعدہ دو جائے نمازیں لے کر آیا کرتے تھے. ماجد صاحب کہتے ہیں کہ خلافوں سے جو ان کو تعلق تھا اور جس طرح اطاعت کرتے تھے وہ بھی اپنی مثال آپ ہے. ایک واقعہ کہتے ہیں کہ یہاں گزشتہ سال دوپہر کے وقت دفتر آئے, کھانا کھا رہے تھے سارے, تو کہتے کہ کھانا فون کرنا ہے. اس پر کہتے ہیں میں نے کہا کہ امیر صاحب پہلے کھانا کھا لیں پھر فون کر لیتے ہیں. کہنے لگے نہیں, خلیفہ وقت کا یہ ارشاد ہے, جو بھی ملا ہے میں نے اسے فوری پہنچانا ہے کہ وہاں اس پر کام شروع ہو جائے, کھانا تو بعد میں کھایا جا سکتا ہے. چنانچہ انہوں نے فون کیا, میرا جو پیغام تھا وہ پہنچایا اور فوری طور پر اس کو کام کر کے رپورٹ دینے کا کہا. اسی طرح آج دین کی ساری یہ تھی کہ بار بار جو دفتر میں آتے اور یہ بیٹھے ہوتے وہاب صاحب دفتر میں ماجد صاحب کے کہنے کو دیکھتے ہی اس لیے کھڑے ہو جاتے تھے کہ آپ ہمارے افسر ہیں, ہمارا فرض ہے کہ احترام کریں. ایک دفعہ دفتر میں یہ لوگ کھانا کھا رہے تھے تو اس کھانے میں نمک زیادہ تھا, شاید ماجد صاحب بلڈ پریشر کی وجہ سے نہیں کھاتے نمک, تو وہ آپ سب خاموشی سے اٹھے گیسٹ ہاؤس گئے, اپنا کھانا جو تھا وہاں سے لے کے آ گئے اور یہ کہا کہ میں نے چیک کیا اس میں نمک کم ہے. تو یہ ہیں وہ لوگ جو قرآن حکم کے مطابق اپنے نفسوں کو دوسروں پر ترجیح دیتے ہیں. قریشی داؤد صاحب نے بھی لکھا, وہ بھی بہانہ میں رہے ہیں کچھ عرصہ, کہ ریجنل مشنری کے علاوہ اردو ڈاک کے ساتھ آپ کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا, بڑی شفقت اور محبت سے پیش آتے تھے ہمیشہ ہر ایک کے ساتھ. ایک دفعہ کہتے ہیں میں پاکستان گیا تھا, رخصت سے واپس آیا تو کسی دوست کو کہا کہ فلاں وقت رات 11 بجے فلائٹ آنی ہے تو مجھے لینے آ جانا. تو کہتے ہیں جب میں جہاز سے اتر کے باہر آیا ہوں تو میری حیرت کی انتہا نہیں رہی کہ اس وقت بھی رات کو عبد الوہاب آدم صاحب ایئرپورٹ پہ دروازے پہ کھڑے تھے جہاں سے اتر کے جماعت ایئرپورٹ میں داخل ہوتے ہیں اور امیگریشن وغیرہ کلیئر کروا کے اور دعا کے ساتھ پھر انہوں نے آگے ان کو رخصت کیا. اور خلفاء کے خاطر لکھوانے کا احترام اس طرح سکھایا, کہتے ہیں کہ اردو خط لکھتے وقت بعض دفعہ آپ خلیفہ وقت کو خط لکھتے ہوئے رپورٹ میں غلطی ہو جاتی تھی, تصحیح کے لیے جب ٹپیکس لگاتے تھے اس پہ تو نہیں کہتے تھے اس طرح نہیں کہ دوبارہ پورا خط لکھو, کیونکہ خلیفہ وقت کے ساتھ اس طرح جانا بے ادبی ہے. مرزا نصیر احمد صاحب بھی لکھتے ہیں کہ کام کو دوسرے وقت پہ نہیں اٹھا رکھتے تھے, بڑے جذبے سے کام کرتے تھے اور کام ختم کر کے ہی اٹھتے تھے. اسی طرح دوسروں کو بھی بڑا انکریج کرتے تھے جو کام کرنے والے ہیں. اور ایک دفعہ وا میں جو وہاں سے 300-400 کلومیٹر دور ہے ایک فنکشن تھا, مرزا صاحب کو ساتھ لے گئے اور کچی سڑک ہے اور بڑی ٹوٹی سڑک, صرف کچی نہیں بلکہ بے انتہا جھٹکے. خیر بڑا لمبا سفر کر کے جب وہاں پہنچے تو پتہ لگا کہ فنکشن تو ملتوی ہو گیا ہے اور بڑا تکلیف دہ سفر ہوتا ہے, لیکن کچھ انہوں نے اظہار نہیں کیا اور کسی ناراضگی کا اظہار نہیں کیا, گو کے ہیڈ ماسٹر صاحب نے وہاں پہلے اطلاع دے دی تھی لیکن تار کا نظام بھی ایسا ہی تھا, اطلاع نہیں پہنچ سکی. پھر بہت سارے لوگ ہیں ایسے واقفین زندگی جو لکھتے ہیں
हमारे बच्चों के लिए बाज़ दफ़ा वहाँ हालात की वजह से दूध वगैरह मैसर नहीं था, वो फौरन उनका इंतज़ाम करते थे। इसी ये मजीद बशीर साहब ने लिखा और उन्होंने भी लिखा। फिर डॉक्टर अब्दुल खालिक साहब कहते हैं कि रवा में एक दफ़ा मिले तो तारुफ नहीं था, फिर मैंने बताया कि मौलाना गुलाम बारी सैफ साहब का बेटा हूँ मैं, तो फिर दोबारा उठ के गले लगाया कि आप तो मेरे उस्ताद के बेटे हैं, और बड़े एहतराम से पेश आए। रशियन डेस्क वाले खालिद साहब कहते हैं कि जब मैंने इनको बताया एक दफ़ा कि मैं रशिया से आया हूँ, तो कहने लगे तुम बड़े खुशकिस्मत हो, यू आर वेरी लकी पर्सन। मैं कहते हैं, मैंने हैरान होकर कहा ये क्यों कह रहे हैं कि आप और आपके मुबल्लिगीन जो रशिया में काम कर रहे हैं बड़े खुशकिस्मत हैं। तो इस पर कहने लगे कि एक नबी हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की पेशगोई है कि वहाँ बड़ी तादाद में जमात फैल जाएगी और खूब तरक्की होगी, तो आप लोग बड़े खुशकिस्मत हैं कि उसका हिस्सा बन रहे हैं। बस ये यकीन था, और इस यकीन पर इजहार कि जिन मुबल्लिगीन ने अभी वहाँ कदम रखे हैं उन्हें भी मुबारक हो कि वो इसका आइंदा हिस्सा बनने वाले हैं तारीख का। इसी तरह मलिक मुज़फ़्फ़र साहब कहते हैं कि सियासी असर रसूख का इस तरह एक दफ़ा अंदाज़ा हुआ कि खाकसार अकरा से टेमा दो शहर हैं, ये वहाँ जा रहा था, रास्ते में बैरियर था, अखबार वहाँ फरोख्त हो रहा था, अखबार के सारे वर्क पर वहाब साहब की नुमाया फ़ोटो नज़र आई। तो मैंने मुकामी मुबल्लिग से मालूम कराया तो उन्होंने बताया कि अभी चंद हफ्ते पहले घाना में जनरल इलेक्शन हुए थे और मौजूदा पार्टी और हिजब इख्तलाफ ने सिर्फ मामूली फ़र्क के साथ इलेक्शन जीते थे, जो कि हुकूमत मान नहीं रही। तो इस मौके पर बड़े हंगामे और बदअमनी का ख़तरा था। वहाब साहब ने दोनों पार्टियों को लोगों से मिलकर पुरअमन इंतकाल इकतदार के लिए जो भरपूर कोशिश की है, ये खबर उसी के लिए है और कौम उस पर आ रही है। शमशाद साहब आजकल मुबल्लिग हैं अमरीका में, कहते हैं ये घाना में भी रहे हैं कि एक कहते हैं मेरा तबादला हो गया सेरा लियोन, तो जिस शहर में मैं था वहाँ के लोग एक वफद बनाकर अमीर साहब वहाब साहब के पास गए कि इनको अब यहीं रहना चाहिए। तो इस पर वहाब साहब ने कहा, देखो एक जमात का सदर अपनी जमात की फलाह बहबूद चाहता है कि वहाँ तरक्की हो, रीजनल चेयरमैन चाहता है कि वहाँ तरक्की हो रीजन में, मुल्क का अमीर चाहता है कि उसके मुल्क में तरक्की हो, तो सबसे ऊपर हमारे खलीफतुल मसीह हैं जो सब दुनिया में तरक्की देखना चाहते हैं। इसलिए कौन सा आदमी कहाँ मौजूद है उनको सबसे ज़्यादा पता है। अगर इसका तबादला हो रहा है सेरा लियोन में घाना से, तो उनको पता है कि इसकी खुदमात की वहाँ ज़रूरत है। अगर खलीफतुल मसीह को ये लिखा जाए कि यहाँ रहने दो, तो ये सूए अदबी है। और फिर उनको बताया समझाया कि देखो मैं आपके जज्बात का एहतराम करता हूँ, लेकिन इसके बावजूद खलीफतुल मसीह के हुक्म की तामील हमारा फ़र्ज़ है। और बड़ी मज़ीद उनको फिर अहमियत बताई और कि खिलाफत की क्या अहमियत है और क्या बरकात हैं। इस तरह उन्हें मज़ीद ये इदराक और फहम हासिल हुआ उन लोगों को भी कि किस तरह खिलाफत का एहतराम करना है। एक वाक़या और लतीफ़ा मुबारक सदीकी साहब भी बयान करते हैं, कहते हैं वहाब आदम साहब यहाँ आए थे, मेरी टैक्सी पे एक दिन बैठे लंदन मस्जिद चलने के लिए कहा, तो मैं तो उन्हें जानता था, वो नहीं जानते थे मुझे। शरारत सूझी, हसब आदत करते रहते हैं वो। कहते हैं कि मैं उस मैंने उनसे कहा कि आप उस मस्जिद में क्यों जा रहे हैं, वो तो अहमदियों की मस्जिद है। ये सुनते ही वहाब साहब कहने लगे, उन्होंने तबलीग शुरू कर दी कि आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशगोइयों के मुताबिक मसीह मौत को ज़ुहूर हो चुका है, और पूरी तहकीक के बाद हमने उन्हें मान लिया है और तुम लोग बैठे हुए हो कबूल नहीं कर रहे। तो वहाँ मस्जिद फजल पहुँच के बहुत देर तक बैठे रहे, मुझे तबलीग करते रहे। कहते मैंने इनको मजाकन उस वक्त कहा, बड़ी संजीदगी से कहा कि सुना है आपका कलमा भी अलग है। इस पर उन्होंने कहा हमारा कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। फिर मुझे बाजू से पकड़ के खींचने के अंदर आओ मैं तुम्हें दिखाता हूँ मस्जिद पे लिखा हुआ। खैर काफ़ी देर के बाद मैंने हाथ जोड़े कहा कि मैं तो आपको जानता हूँ, बल्कि आपको बड़ा मद्दा हूँ और अहमदी हूँ और हल्के का कायद भी हूँ, मैं मजाक कर रहा था। खैर इस पर बहुत हंसे
उन्होंने कहा अगर तुम ना बताते मुझे तो मैं तुम्हें उठा के ले जाना था, और उठा के उन्होंने ले भी आना था उनको। खलीफतुल मसीह सालिस ताल मजीद साहब ने लिखा है, जैसे पहले मैं बयान कर चुका हूँ कि रवा में अमीर मुकामी रहे, तो ताल मजीद साहब ने लिखा है, मुझे भी याद है ये, कि चंद रोज़ के लिए रवा से बाहर इस्लाम आबाद गए, वहाब साहब को अमीर मुकामी मुकर्रर किया और मौलाना अबुलता साहेब को नायब अमीर मुकर्रर किया इनका, और ये हमेशा इस पर आपदीदा हो जाते थे। बल्कि मुझे भी उन्होंने जब मैं गाना में था कई दफ़ा बताया कि खुसरी उनसी सालिस मुझे एक सबक देना चाहते थे, एक नसीहत करना चाहते थे। उनका अपना अंदाज़ था खुसरी उनसी सालिस का, और नसीहत थी कि बाज़ बातें बाज़ जगह से पहुँचनी थी बाज़ घानियन की, कि हमारे जो हमारा घानियन है, मिशनरी है, काबिल है, लायक है, उसको क्यों हमारा अमीर नहीं बनाया जाता, क्यों पाकिस्तानी अमीर है हमारा। तो ये सबक था कि तुम अपने घाना की बातें कर रहे हो, मैं तुम्हें रबा का अमीर मुकामी बना रहा हूँ। इस पर हमेशा ख़ुद वहाब साहब कहते थे कि मुझे उससे बड़ी नसीहत हासिल हुई, और यही वजह है कि फिर उन्होंने वहाँ की जमात में खिलाफत के लिए एक बड़ा एक एहसास पैदा किया ऐसा जो उनके दिलों में गढ़ गया। इसी तरह गुज़श्ता दिनों जब साल जो यहाँ थे, घाना की जमात ने फैसला किया कि इस साल जलसा ना किया जाए, हमारे इंतजाम ठीक नहीं होते। इस पर मैंने ज़रा थोड़ा सा नाराज़गी का इजहार किया, और वह आपसा को कहा कि आप यहाँ आ गए हैं, लोग इस किस्म की सोचने लग गए हैं ये क्या हो रहा है। तो बिलाल साहब कहते हैं कि बड़े इस बात पर अफसरदा थे, हमेशा मुस्कराते रहते थे, लेकिन उसने बड़ी गहरी सोच में रहे, और फिर फ़ोन किया उनको और धीमी आवाज़ में, हल्की आवाज़ में कुछ कहते भी रहे। सिर्फ ये एक वाकया कहते हैं कि जब मैंने उनको देखा है संजीदा और फ़िक्रमंद। बहरहाल ये बेचैनी जो थी उनकी, जो सोच था, ये खिलाफत से मोहब्बत का इजहार था। फिर यहाँ से इलाज के बाद जब गए हैं तो तमाम आमला से फिर मुझे माफ़ी का ख़त लिखवाया उन्होंने कि हमारे से गलती हो गई है और जलसा इंशाल्लाह होगा। और फिर जलसा अल्लाह ताला के फज़ल से हुआ और बड़ा कामयाब हुआ, और फिर यह भी लिखा कि इस साल का जलसा गुज़श्ता सालों के जलसों से ज़्यादा कामयाब हुआ है और सहूलियात भी बेहतर रही हैं। बस ये यकीनन खिलाफत की इदाद की वजह से था, और जिस तरह हर फैसले पर उनकी यही था कि मैंने तो मानना है और नफ्स की तरह साथ चलना है। फहीम भट्टी साहब कहते हैं बड़े बेनफ्स थे, एक दिन मैं गया हूँ तो हालांकि बीमार थे, सिंक में बर्तन धो रहे थे, मैंने कहा मैं धो देता हूँ, उन्होंने कहा नहीं कोई ज़रूरत नहीं। फिर वाक़ा सुनाया एक कि खलीफतुल मसीह सालिस के ने एक दफ़ा छुट्टी पर पाकिस्तान गए तो फरमाया तुम्हारी कोई छुट्टी नहीं और देहातों में जाके काम करो। वहाब साहब कहते हैं कि देहातों में जाके मुझे जो तजर्बा हुआ उससे मुझे बड़ा फ़ायदा हुआ, और फिर खलीफा वक्त के फैसलों की मुझे हिकमत नज़र आई। सारी सारी रात जो लोग काम करने वाले थे उनको खुद चाय वगैरह पूछते, उनके ख्याल रखते। सलीमुल हक साहब कहते हैं कि एक दिन कोई सुप्रीम कोर्ट घाना का कोई फ़ैसला आना था जब ये यहाँ थे गुज़श्ता साल, तो फजर के बाद मुलाकात हुई, कहने लगे मेरा टीवी ख़राब हो गया, चल नहीं रहा, तो ठीक कर दें क्योंकि मैंने खलीफा वक्त को रिपोर्ट देनी है इस फैसले के बारे में। तो कहते हैं मुझे तो पता नहीं, लेकिन मेरे बच्चे ठीक कर देंगे। खैर बच्चों ने ठीक कर दिया, इससे बड़े खुश हुए कि फिर चॉकलेट भी दिए उनको, फरमाया कि हज़रत मसीह मौऊद के इन्होंने मुजाहिद हैं और ये बच्चे जो हैं ये रोशन मुस्तकबिल और तरक्यात का ज़रिया बनेंगे जमात की, और इंशाल्लाह आंदा काला भी आएंगे। इस तरह इनक्रेज भी किया करते थे बच्चों को। इब्राहिम इखलूस साहब भी उनको मिले हैं, कहते हैं कि कोई मिलावट नहीं थी, खिलाफत से मोहब्बत और अकीदत बहुत ज़्यादा थी। इसी तरह मरकज़ी जो कोई भी नुमाइंदा जाता था उसकी बड़ी इज्जत और एहतराम किया करते थे। मैंने अपना भी जिक्र किया, मैं रहा हूँ वहाँ उनके घर पर रहा हूँ कुछ दिन, शुरू में छोटी छोटी बातों का ख्याल रखना,
پاکستانی خانوں کا, اور صرف میرا نہیں بلکہ ہر پاکستانی جو جاتا تھا اس کا خیال رکھتے تھے. اور ایک خوبی جو ان کی تھی نوافل اور تہجد کی میں نے دیکھی ہے. ایک دفعہ ایک لمبے سفر کے بعد ٹمالے میں نارتھن ریجن میں ہم تھے, وہاں یہ آئے اور بڑی خراب سڑک تھی, بڑا لمبا سفر تھکا دینے والا. رات 11 بجے پہنچے, کھانا وانا کھایا, 12 بجے فارغ ہوئے. تو رات کو میری آنکھ کھلی, ادھر دیکھا باہر تو ٹرین میں صفیں بچھی ہوتی تھیں مسجد کے, تو وہاں انتہائی خوشو و خضوع سے نوافل پڑھ رہے تھے. رات کا 1:30 بجا تھا, شاید پتہ نہیں کب سے پڑھ رہے تھے, آدھا پونا گھنٹہ شاید سوئے ہوں گے, اور پھر نفل شروع کر دیے. تھکاوٹ ہو یا کچھ ہو, انہوں نے اپنے نوافل کبھی نہیں چھوڑے. ایک دفعہ ٹمالے میں ہی ایک مربی صاحب نے بغیر اس جماعت لوگوں کے سامنے میرے سامنے بڑا غلط رویہ ان کے ساتھ اپنایا. یہ تو کچھ نہیں بولے, مجھے غصہ آیا, میں نے بھی کچھ برا بھلا کہا ان ربی صاحب کو. صرف انہوں نے اتنا کہا اردو میں کہ ان غیر لوگوں کے سامنے کچھ خیال رکھا کرو جماعتی وقار کا, لیکن خاموش رہے کہ غیر. پھر مجھے انہوں نے کہا کہ دیکھو ایسی باتیں کرتے ہیں, غیر عمدیوں کے کیا اثر پڑے گا ان کا اس بات کا. بڑا درد تھا اور صرف فکر تھی کہ جماعتی وقار اثر انداز ہو رہا ہے. بہرحال ایسے لوگ پھر وقف میں رہتے بھی نہیں, وہ مرکز واپس گئے وہ مربی صاحب, اور پھر فارغ بھی کر دیے گئے وقف سے. لیکن وہاب صاحب کو اس وقت صبر کو دیکھ کے مجھے بڑی حیرت ہوئی اس وقت, حالانکہ امیر تھے, کوئی بھی ایکشن لے سکتے تھے. جب میں گانا میں تھا تو مجھے کئی مرتبہ بڑے درد سے ذکر کیا کہ بعض مربیان جو ہیں محنت کرتے ہیں, بہت محنت کرتے ہیں, لیکن بعض ایسے بھی ہیں جو بالکل کام نہیں کرتے اور جواب دے دیتے ہیں کہ اس سے زیادہ کام نہیں ہو سکتا. حالانکہ تبلیغ کے نئے سے نئے راستے کھولنے چاہیے اور ہمیں پیغام پہنچانا چاہیے. اور یہ 100% بات صحیح تھی ان کی کہ بعض صرف یہی سمجھتے ہیں کہ جو طریق ہے جاری ہو گیا, بس اس پہ چلتے رہو, لکیر کے فقیر بنے رہو, نئے نئے راستے نہ نکالو. بہرحال وہاب صاحب کی کوشش ہوتی تھی کہ ہر جگہ احمدیت کا پیغام پہنچے, صحیح اسلام کا پیغام پہنچے, اور اس کے لیے خود کوشش بھی کرتے تھے, دوسروں سے بھی یہ توقع رکھتے تھے, اور اس کے لیے بے چین رہتے تھے, دعائیں کرتے تھے. پھر لالچ بھی کوئی نہیں, جماعت کی طرف سے کارکنوں کو اور پاکستان میں روا میں کچھ پلاٹ ملے تھے, شروع میں ملا کرتے تھے سستی قیمت پہ. وہ اب گزشتہ سال انہوں نے مجھے لکھا, شاید اس لیے کہ یہاں علاج پہ جماعت کا پیسہ خرچ ہو رہا ہے تو کمپنسیٹ کرنے کے لیے, کہ وہ پلاٹ جو ہے جس کی لاکھوں روپے میں قیمت تھی وہ میں جماعت کو دینا چاہتا ہوں اور جماعت کو دے رہا ہوں. تو یہ بھی ہے کہ جو کوئی لالچ دنیاوی بھی نہیں تھا ان کو اس طرح, وہ کم از کم 20-25 لاکھ روپے کی جائیداد انہوں نے جماعت کو دی. ان کی وفات بھی بڑے سرکاری اعزاز کے ساتھ ہوئی, اور صدر مملکت نے وہاں اپنے اسٹیٹ ہاؤس میں ان کا جنازہ منگوایا, وہیں پڑھوایا, پروٹوکول پورا دیا حکومتی. جنازہ لے جانے کے لیے حکومت کی طرف سے پولیس اور آرمی اور پیراملٹری فورسز کی گاڑیوں نے مکمل اعزاز دیا. پھر وہاں پوری کارروائی ہوئی, اور اسٹیٹ ہاؤس میں مختلف وزراء نے, صدر نے, نائب صدر نے ان کے بارے میں خیالات کا اظہار کیا. صدر مملکت کے نمائندے نے, جو اسپیکر آف پارلیمنٹ جو تھے صدر مملکت کے نمائندے, اور اسی طرح نائب صدر مملکت بھی تھے وہاں, پورا پروٹوکول دیا گیا اعزاز کے ساتھ ان کو. اور پھر اسی طرح وہاں کے جو مختلف مذہبی رہنما تھے, عیسائیوں وغیرہ نے, وہ بھی انہوں نے ان کے حق میں بہت کچھ کہا. ہمارے فرید صاحب جو مشنری ٹریننگ کالج جامعہ احمدیہ گھانا کے پرنسپل ہیں, انہوں نے حیات و موت کے جو ہے زندگی اور موت کا جو فلسفہ اور نظریہ ہے اسلام کا, وہ بیان کیا قرآن اور حدیث اور حضرت مسیح علیہ السلام کے اقتباسات کے ساتھ. بہرحال ایک
पूरे एजाज के साथ इनको अल्लाह ताला के फजल से वहाँ से ले जाया गया और मकबरा मुसियान घाना में इनकी तदफीन हुई। और मीडिया पर भी काफ़ी कवरेज हुई, घाना टेलीविज़न ने पूरी कवरेज दी और स्ट्रीमिंग पे दुनिया में भी दिखाई गई। इनके पसमानगान में इनकी अहलिया मरियम वहाब साहिबा और चार बेटे और तीन बेटियां हैं, और अल्लाह ताला इन सब को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे और खिलाफत और जमात से वैसा ही पुख्ता ताल्लुक़ रखे जैसा इनका अपना था और ये अपने बच्चों और बीवी के लिए चाहते थे। अल्लाह ताला सब्र और हौसला भी इनको अता फरमाए और वह आप सब के दर्जात बुलंद फरमाए और अपने प्यारों के कुर्ब में उनको जगह अता फरमाए। नमाज के बाद इंशाल्लाह इनका जनाजा गायब भी करूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नूमिनु बिही व नतवक्कलु अलैह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ला लहु ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ